आज हम बात करेंगे बटुक भैरव के बारे में, जिनमें तामसिक गुण, राजसिक गुण और सात्विक गुण होते हैं। या यूँ बोले कि भैरव का जो तामसिक रूप, राजसिक रूप और सात्विक रूप है, और जो गुण है और जैसे वेशभूषा है, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो जो भैरव नाम है, भैरव नाम में आप भ को अलग रख दीजिए, र को अलग कर लीजिए और व को अलग कर लीजिए। तो अब बात करेंगे हम ये तीनों जो अक्षर के ऊपर कि कैसे ये तीनों अक्षर तीन गुण दिखाते हैं। वो है तामसिक, राजसिक और सात्विक। तो सबसे पहले बात करेंगे भ नाम से। तो भ नाम होता है एकदम विद्युत के समान ज्योति वाला, नाग का कंगन